आपका नाम क्या हुआ भैया? मेरा नाम शैलेन गुप्ता है। जी। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको तो बहुत-बहुत थैंक यू A7 चैनल को, क्योंकि आज शायद मुझे सनातन धर्म के बारे में बोलने का मौका दिया। बहुत-बहुत धन्यवाद जो है कि आप यहाँ पे कब से हैं, यहाँ पे कहाँ से आए हुए हैं? मैं बेसिकली नोएडा में अभी प्रेज़ेंट टाइम पे जॉब कर रहा हूँ, यहाँ पे घूमने आया था। जी। हाँ, अभी मुझे यहाँ पे 3-4 दिन हो गए हैं घूमते हुए और काफ़ी चीज़ें मैंने इस देखा यहाँ पे। महाकुंभ में जैसे कि 3-4 दिन हो गए आपको, क्या दिव्य नज़ारा दिख रहा है? और बाबाओं पे जैसे कि जो पाखंडी बाबा कुछ यहाँ पे कुछ पाखंडी बाबा भी आ चुके हैं, जो उनको लोगों का वीडियो वायरल हो रहा है, उस पे क्या कहना चाहते हैं आप? देखिए, सबसे पहले अगर इसकी बात करूँ, तो कहीं न कहीं एक बोर्ड बनना चाहिए। एक संस्था यानी बाबाओं के लिए भी एक संस्था बननी चाहिए, कोई न कोई एक। अब जैसे कोई प्राइवेट होता है, कोई सरकारी होता है, उसके लिए कहीं न कहीं एक चयन प्रक्रिया होती है, एक प्रकार से कह सकते हैं। तो बाबाओं का भी एक चयन प्रक्रिया, ये नहीं कि कोई भी उठा के कभी भी बाबा बन जाए, रातों-रात वायरल हो जाए। जैसे IIT बाबा बन के रातों-रात वायरल हो रहा है। यानी कि अब इससे कहीं न कहीं शिक्षा भी प्रभाव पड़ता है। बहुत लोग सोचते हैं कि भाई इससे अच्छा बाबा बनना बिल्कुल आसान हो गया है, ऐसा कुछ? बाबा बनना आसान, इस धर्म में जो हम कार्य करेंगे अगले धर्म के लिए भी, अगले जन्म के लिए भी हमें पुण्य मिलेगा, ये भी हो सकता है। ममता कुलकर्णी है, जैसे कि देख लीजिए आधी से ज्यादा उम्र जो है कि अपनी ऐशो-ऐसी में जो है कि बिल्कुल खत्म कर दी है। बिल्कुल। अब आके जो है कि किन्नर बन गई, किन्नर की मठाधीश बन हाँ। गई। इस पे क्या कहेंगे? देखिए, अब इसकी बात अगर करें तो कहीं न कहीं अगर देखा जाए, वो महामंडलेश्वर महामंडलेश्वर जी। जी, बन गई। और इसके पीछे कहीं न कहीं त्रिपाठी जी को तो मैं बोलना चाहूँगा, क्योंकि उसकी अध्यक्ष महामंडलेश्वर की वही हैं। जी। तो उनको अगर मैं बोलना चाहूँ तो कहीं न कहीं उन्होंने भी एक बयान दिया था कि कहीं न कहीं कि ये पहले भी कहीं न कहीं किसी संस्था के साथ जुड़ी थी शायद, और वहाँ पे इनको शायद वो धर्म के बारे में बेहतर तरीके से नहीं बताया जा रहा था। तो शायद मूव करके शायद इनके साथ जॉइन हुए। अब ये कितना सच कितना झूठ है, ये तो बाकी आने वाला समय बताएगा। जी। बाकी अब जैसे कि अभी एक हाँ, अब एक बात कर लेता हूँ। जैसे अब शंकराचार्य बनने के लिए कहीं न कहीं एक रूल रेगुलेशन है कि हम कैसे अब उस बाबा बन सकते हैं या शंकराचार्य बन सकते हैं। सबसे पहले अगर बात करें तो कहीं न कहीं इसमें देखा गया सनातन में कि पिंडदान बहुत ज़रूरी है, ठीक है? इसके साथ-साथ उसको अध्यात्म का ज्ञान होना चाहिए। अब वो कहीं न कहीं, अब हमको तो नहीं लगता, क्योंकि वो एक्टर की दुनिया में थे, क्या उनको ज़रूरी था कि अध्यात्म का ज्ञान पहले से रहा होगा? सही बात। या फिर हो सकता है कि उन्होंने इस संगठन यानी किन्नर अखाड़े को ज्वाइन किया कहीं न कहीं, तो ये भी हो सकता है कि अपने नेम फेम के लिए, ये भी हो सकता है। तो अब बाकी आने वाला समय बताएगा। अब मैं तो अब इसके बारे में क्या ही बताऊँ। बाकी और भी कुछ पूछना है तो बताइए मुझे। उसमें क्या है, यहाँ की व्यवस्था के बारे में कुछ बता सकते हैं कुछ? व्यवस्था तो ठीक ही है अगर देखा जाए उस हिसाब से। नहीं, कुछ लोगों का आरोप भी लग रहा है जैसे लगातार कि प्रशासन के द्वारा और यहाँ की कुछ व्यवस्थाएं सही नहीं है, लेकिन सोशल मीडिया पे लगातार दिखाया जा रहा है कि यहाँ की व्यवस्थाएं काफी अच्छी है। नहीं, व्यवस्थाएँ तो ठीक है, क्योंकि दिन प्रतिदिन कहीं न कहीं बदलाव तो हो ही रहा है, ठीक है? तो बाकी उसके लिए तो मैं चालू करो, उसी पे रहो। और एक सवाल है जैसा कि हाँ। इस महाकुंभ का सनातनी का सबसे बड़ा जो है कि माना जाता है, और इसी महाकुंभ में जो है कि राजनीति अब होने लगा है। इस पे क्या कहना चाहते हैं? अलग-अलग पार्टियां अपना जो है कि अलग-अलग राजनीति कर रही हैं। देखिए, हमारे समझ से कहीं न कहीं अगर धार्मिक बात करो, धार्मिक या संगठन की बात करो, तो कहीं न कहीं राजनीति नहीं होनी चाहिए। और मगर आज के उसमें पता नहीं ये क्या चल रहा है, लोगों और हम लोगों को खुद नहीं समझ में आ रहा अगर देखा जाए। क्योंकि बहुत ऐसे-ऐसे बाबा हैं, वो भी कहीं न कहीं अभी एक सनातन धर्म का सांसद शायद उनका भी गठन होने वाला है, वो सांसद बनने वाले हैं। तो अब ये क्या है, मुझे भी नहीं, थोड़ा-सा कहीं न कहीं कन्फ्यूज़न तो लगता है, क्योंकि समाज को देखते हुए कहीं न कहीं ये सारी चीज़ें, और आने वाला समय यानी यूथ क्या सोचेगा कि इससे अच्छा बाबा ही बन जाओ, बाबा से धीरे-धीरे हम संसद तक पहुँच जाएँगे। ये कहीं न कहीं इसका जो है कि देश पे असर पड़ेगा बिल्कुल, और बिल्कुल, आने वाले पीढ़ियों पे बिल्कुल ही असर पड़ेगा। नहीं तो इसके लिए कहीं न कहीं एक रूल रेगुलेशन ज़रूर बनाना चाहिए बाबाओं को लेकर भी। ये नहीं कि हम कुछ भी उठाएँ, चल दें, बाबा बन जाएँ, ऐसा नहीं है। बाकी आपको बहुत-बहुत थैंक यू। जैसा कि भैया ने बताया कि सनातन धर्म के लिए एक बोर्ड बनना चाहिए, क्योंकि जो है कि कोई भी चाहेगा, आसान है बाबा बनना, इसलिए जो है कि एक बोर्ड बनना चाहिए, इनकी मांग है। बने रहिए हमारे साथ, लगातार आप लोगों को मैं दिखाने का प्रयास करता रहूँगा।